बारिश रोज की बात लगती है ना? हाँ बिल्कुल, रोज ही देखते हैं। लेकिन आज जो जानकारी हमारे पास है वो दिखाती है कि पानी की इन गिरती बूंदों के पीछे मतलब कितना कुछ छिपा है। सही कहा। आज हम इसी साधारण सी लगने वाली घटना की गहराई में उतरेंगे जरा। बिल्कुल, ये स्रोत हमें याद दिलाते हैं कि बारिश सिर्फ पानी का बरसना नहीं है। ये एक जटिल वायुमंडलीय प्रक्रिया है जिसके कई चेहरे हैं और गहरे असर भी हैं।